राम राम भाई सारे भोजन। तो मैं रह गुरु डेनमार्क में। तो भाई आज अपनी थी डेयरी फार्म की छुट्टी यार, अपना कर गया था कुछ हेल्दी हेल्दी यार स्पेशल खान का जी। तो हम चल पड़े भाई किचन की तरफ। तो हमने कर दिया भाई खीर बनाने की तैयारी। तो भाई ये हमने चावल रख दिया, दूध उबलना। दूध उबलने के बाद हमने डाल दिया भाई इसमें चावल। उसके बाद 10 मिनट बाद भाई हमने डाल दिया इसमें चीनी। फिर थोड़ी देर बाद भाई अपनी खीर पक्का हो गई थी तैयार। हमने डाल दिए भाई ड्राई फ्रूट्स। उसके बाद अपनी हल्दी यार स्पेशल खीर बनकर हो गई है रेडी। जितनी बढ़िया देखने में भाई खीर लग रही थी उतना बढ़िया खाने में लगी थी। फिर हमने कर दिया व्लॉग की एंडिंग। मिलते हैं भाई अगले व्लॉग में।